বর্তমান সময়ে ত্রিপুরায় শিশু পাচার এক গুরুত্বপূর্ণ সমস্যা জাতীয় মানবাধিকার কমিশনের এক রিপোর্টের ভিত্তিতে এই বিষয়টি সামনে আসতেই মানব সম্পদ রক্ষার্থে সবাইকে সতর্ক করা এবং এই ধরনের ঘটনায় তাৎক্ষণিক ব্যবস্থা নেওয়ার বিষয়ে মূলত জোর দেওয়ার কথা বলেছেন জেলা সমাত্তা তথা জেলাশাসক উল্লেখ্য এদিন জেলাশাসক প্রদেয় তথ্য থেকে জানা যায় দক্ষিণ জেলা ইতিমধ্যেই বাল্যবিবাহেরও শীর্ষে রাজ্যের তিনদিকে আন্তর্জাতিক সীমানা তাই শিশু পাচারের সম্ভাব্য করিডোর হতে যাচ্ছে এই জেলা তাই জনগণকেও এ ব্যাপারে সচেতন থাকতে হবে বলে জেলা প্রশাসন থেকে অনুরোধ করা হয়েছে एन सी पी सी आर की तरफ से uh, मैं सनाक्षी कंसल्टेंट जी थे डिपार्टमेंट यहाँ पर आई भी ट्रैफिकिंग uh, uh, के अगेंस्ट बोल रही थी कि किस तरह से आजकल के ज़माने में इंटरनेट और साइबर ट्रैफिकिंग जो होती है जो आसानी तरीके से लोग ट्रैफिक uh, कर पा रहे हैं बच्चों को वो इन सब चीज़ों इंटरनेट के कारण अवेयरनेस uh, ना होने के कारण Uh, हम चाहते हैं कि अवेयरनेस नीचे से नीचे तक लोगों को पता चले स्कूल्स में पता चले बच्चों को उनके राइट्स पता हो, कि अगर उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो वो किसको अप्रोच कर सकते हैं किसको वो बता सकते हैं और किस तरह से वो अपने पेरेंट्स पे थोड़ा ट्रस्ट करके उनको चीज़ों के बारे में थोड़ा अवेयर कराएँ आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ें जो हैं वो हेल्प करेंगी हमें ट्रैफिकिंग कम करने के लिए खत्म करने के लिए तो नहीं बोलूँगी बट कम करने के लिए थैंक यू